और हर गेम रिस्क है। इसको पता है दुनिया में कि हर गेम रिस्क है, हर गेम, कोई भी गेम खेलोगे रिस्क है, कोई भी। पर रिस्क का एक मजा है सर, हारो पूरी दुनिया गाली देती है तुमको, सब खड़े होके, मम्मी पापा पड़ोसी भाई बहन। हम कहे थे आईएएस की तैयारी न मत करो, हम कहे थे ये मत करो, हम कहे थे वो मत करो, और आप अकेले कोने में बैठे हैं और हंस रहे हैं।